आप यूट्यूब पर वीडियो देखते हो या म्यूजिक सुनते हो, लेकिन फ़ोन का वॉल्यूम फुल करने के बाद भी फ़ोन से बहुत कम आवाज़ आती है और आप इसे ठीक करने के लिए इस वीडियो पर आए हो, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको 5 ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आपके फ़ोन का आवाज़ पहले से भी अच्छा हो जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखना होगा। सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है, फिर थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, इस पर क्लिक कर देना है। अब ऊपर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन आपको हियरिंग पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ आपको मिलेगा मोनो ऑडियो, ये आपके फ़ोन में ऑफ रहेगा, आपको इसे ऑन कर देना है। फिर आपको नीचे मिलेगा ऑडियो बैलेंस, ये आपके फ़ोन में कम या ज़्यादा हो सकता है, इसे आपको बीच में कर देना है। अब इस सेटिंग को करने के लिए आपको फिर से अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है और स्क्रॉल करके सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ आपको मिलेगा साउंड इफेक्ट्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर ग्राफिक इक्वलाइजर पर क्लिक कर देना है। यहाँ आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन आपको कस्टम पर सेलेक्ट कर देना है। अब आपको नीचे आ जाना है और यहाँ आपको जितने इक्वलाइजर मिलेंगे उन सभी को 0 पर सेलेक्ट कर देना है। सबसे पहले आपको गूगल या किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है। सर्च बार में आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। अब आपको पहली वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है और अपने फ़ोन का वॉल्यूम फुल कर देना है और यहाँ क्लिक कर देना है और आपके फ़ोन में से कुछ इस तरह की आवाज़ आने लगेगी। अब आपको इसे लगभग 1 मिनट तक रहने देना है और 1 मिनट के बाद इस पर दोबारा क्लिक करके इसे ऑफ कर देना है। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आ जाना है और सर्च बार में सर्च करना है एक्टिविटी लॉन्चर और आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है और फिर इसे ओपन करना है और ऊपर सर्च कर देना है स्पीकर। अब आपको सबसे नीचे स्पीकर सेटिंग पर क्लिक कर देना है, फिर यहाँ क्लियर स्पीकर पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन से कुछ ऐसा आवाज़ आएगा, इसे आपको 2 से 3 बार कर लेना है। सबसे पहले आपको दोबारा से प्ले स्टोर में आ जाना है और सर्च बार में सर्च कर देना है वॉल्यूम बूस्टर और आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है और इसे ओपन कर लेना है। अब आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ 2 ऑप्शन मिलेंगे, इसमें जो पहला वाला है ये आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम है, तो इसे आपको फुल कर लेना है और तब भी आपके फ़ोन से कम आवाज़ आए तो नीचे वालों को बढ़ा लेना है और इसे 40% से ज़्यादा नहीं बढ़ाना है, नहीं तो आपके फ़ोन का स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। तो जितने में आपको अच्छा सुनाई दे उतना ही कर लेना है, बस आपको इतना ही करना है और आप देखेंगे कि आपके फ़ोन की आवाज़ में पहले से बहुत अंतर है। और हाँ, अगर आपका फ़ोन हैंग करता है तो ये वीडियो आप देख सकते हैं।